झुंझुनू के पुलिस लाइन में आज कई राउंड की फायरिंग की आवाजें सुनाई दी। वहीं उग्र भीड़ पर आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। घबराइए नहीं, कोई गंभीर बात नहीं है। दरअसल झुंझुनू पुलिस लाइन के वार्षिक निरीक्षण के वक्त इस तरह के कई क्राइम सीनों पर मॉक ड्रिल हुई। जयपुर रेंज आईजी एस संगातीर ने पुलिस लाइन का वार्षिक निरीक्षण किया। इस मौके पर एसपी गौरव यादव समेत पुलिस के आला अधिकारी मौजूद थे। सबसे पहले परेड का जायजा लिया गया। इसके बाद उग्र भीड़ पर काबू करने के लिए आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। वहीं एक व्यापारी की लूट और मर्डर के अलावा बदमाशों द्वारा नाकाबंदी तोड़ने की भी मॉक ड्रिल की गई। एस संगातीर ने बताया कि झुंझुनू में कानून व्यवस्था को और अधिक मजबूत करने पर जोर दिया जा रहा है। वहीं लोकसभा चुनाव को लेकर भी लगातार पुलिस इंतजामों पर नजर रखी जा रही है। लाइन ऑफ फायर है, लाइन ऑफ फायर। देखिए, वार्षिक निरीक्षण के लिए 2 दिन के दौरे पर मैं आया हूँ। इसमें परेड, स्क्वाड ड्रिल, आउटडोर गतिविधियों के साथ साथ एसएचओ सीओस के साथ क्राइम मीटिंग लेंगे। क्राइम मीटिंग में आपराधिक गतिविधियों के बारे में, कानून व्यवस्था की स्थिति के बारे में चर्चा करेंगे। उसके बाद आने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारी के ऊपर विस्तार से विचार विमर्श करेंगे। उसमें वांछित आपराधिक गिरफ्तारी, संवेदनशील मतदान केंद्रों के बारे में चर्चा और इसमें जो तैनात किए जाने वाले जाब्ते के बारे में हर एक अधिकारी से बात करेंगे।